الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے جو اس پوری کائنات کا تنہا خالق و مالک رازق مشکل کشا ہے بے شمار انگنت لا تعداد درود و سلام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے جن کو اللہ رب العالمین نے انسانیت کے لیے رشد و ہدایت کا سفیر بنا کر مبعوث فرمایا مختصر حمد و ثنا کے بعد آج آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی جو آیت مبارکہ میں نے تلاوت کی ہے اس حوالے سے چند گزارشات عرض کروں گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین حق اور سچ بیان کرنے کی اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین اس آیت مبارکہ کے اندر ارشاد فرماتے ہیں وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ دوڑ لگاؤ جلدی کرو إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ اپنے رب کی بخشش کی طرف وَجَنَّتٍ اور اس جنت کی طرف عرضها كعرض السماء والأرض جس کی چوڑائی آسمان اور زمین کی چوڑائی کے برابر ہے وعدت للمتقین اور اللہ تعالیٰ نے یہ جنت تقوی والوں کے لیے
متقین کے لیے اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے تیار کی ہے۔ اس آیت مبارکہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں دو باتوں کی طرف، دوڑ لگانے کی، جلدی کرنے کی، سبقت کرنے کی، ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی ترغیب دی ہے۔ ان میں سے ایک اللہ کی بخشش کی طرف، رمضان المبارک کا، جیسا کہ شروع کے اندر آپ کے سامنے یہ بات میں نے ذکر کی تھی پہلے کہ رمضان المبارک کی بنیادی مقصد جو ہے رمضان المبارک کے آنے کا، وہ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی کروانا ہے، بخشش حاصل کرنا ہے۔ اور جو بندہ گناہوں کی بخشش اس ماہ مبارک کے اندر نہ کروا سکا، اس شخص کے لیے سیدنا جبریل امین علیہ السلام نے دعا کی اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر آمین کہی۔ تو رمضان المبارک کا ایک مقصد اللہ رب العالمین کی مغفرت کی طرف، اللہ تعالیٰ کی بخشش کی طرف، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی کروانے کے لیے انسان کو دوڑ لگانا تھا۔ اگر تو ہم نے ان ایام کے اندر اس مقصد کو حاصل کر لیا تو یقیناً یہ ہماری کامیابی ہے، اور اگر کہیں پر ہم سے اس معاملے کے اندر سستی، کوتاہی، کمی رہ گئی ہے تو جو باقی یہ ایام چند بچے ہیں ان کو غنیمت سمجھتے ہوئے اپنے گناہوں سے ہمیں استغفار کرنا چاہیے، اللہ رب العالمین کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور صدقے دل کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اپنے گناہوں کی اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کرنی چاہیے۔ اور جس گناہ کی انسان اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کرے اس پر وہ پشیمان بھی ہو، نادم بھی ہو، اور آئندہ نہ کرنے کا اللہ رب العالمین سے عہد کرے، وعدہ کرے کہ آئندہ میں اپنی زندگی کے اندر ان گناہوں کو دہراؤں گا نہیں۔ ہاں پھر انسان ہونے کے ناطے اگر کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو دوبارہ پھر اللہ کی طرف رجوع کرے، اللہ سے استغفار کرے، بخشش طلب کرے۔ تو اللہ رب العالمین فرماتے ہیں وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اپنے رب کی بخشش کی طرف دوڑ لگاؤ، جلدی کرو اپنے رب کی طرف۔ اب مغفرت کہاں سے حاصل ہوتی ہے، کیسے حاصل ہوتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی احادیث مبارکہ کے اندر بہت سے ایسے اعمال ہمارے سامنے بیان کیے ہیں جن کے کرنے سے انسان اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی بخشش کروا سکتا ہے۔ انسان کے گناہ دھل جاتے ہیں، انسان کے گناہ مٹ جاتے ہیں، رب العالمین اس کے گناہوں کو ختم کر دیتے ہیں اگر وہ اعمال انسان کرتا ہے۔ گویا کہ انسان اگر اپنی زندگی کے اندر ان اعمال کو اپنا لیتا ہے، اپنا وطیرہ بنا لیتا ہے، اپنا شعار بنا لیتا ہے کہ ہمیشہ ان اعمال کی طرف وہ رغبت کرتا ہے، شوق رکھتا ہے، زندگی کے اندر جب موقع آتا ہے وہ عمل وہ کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف کرتے چلے جاتے ہیں۔ اور ان میں سے ایک عمل جو ابھی ہم کر رہے ہیں، یہ جمعہ والا عمل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اگر جمعے کے تقاضے، اس کے آداب، اس کی شرائط کو انسان محفوظ کرتا ہے، وہ فضائل، وہ اعمال جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے حوالے سے بیان کیے ہیں وہ سارے انسان ادا کرتا ہے تو اللہ رب العالمین صرف اس جمعے کی ادا کرنے کی وجہ سے اس انسان کے 10 دن کے اللہ رب العالمین گناہ معاف کروا دیتے ہیں۔ اور اسی طرح جو اب ہم مسجد کی طرف آئے، ہم نے نماز کے لیے وضو کیا، یہ نماز کے لیے وضو کرنا انسان کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب انسان وضو کرتا ہے اس کے جسم سے، اعضاء سے ایسے گناہ جھڑتے ہیں جس طرح کے پتے وہ درخت سے جھڑ جاتے ہیں، اس طرح انسان کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، گناہوں سے وہ پاک صاف ہو جاتا ہے۔ اور پھر ایک روایت کے اندر تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مثال بیان فرمائی، ایک نہر کے ساتھ کہ کسی انسان کے گھر کے سامنے، اس کے دروازے کے سامنے نہر ہے اور جب بھی وہ گھر سے باہر نکلے اس کو وہاں نہر سے گزرنا پڑے، اس کے بغیر کوئی چارہ نہ ہو، وہاں سے گزرنا اس کے لیے لازم ہوتا ہے۔ جب دن میں 5 مرتبہ وہ انسان اس پانی کے اندر سے گزرتا ہے، نہاتا ہے، غسل کرتا ہے، کیا اس کے جسم کے اوپر
कोई मेल कुचेल बाकी रहता है। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम ने फरमाया कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम उसके ऊपर कोई मेल कुचेल बाकी नहीं रहेगा। तो आपने अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसी तरह वो इंसान जो नमाज के लिए आता है, वुज़ू करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको गुनाहों से किस तरह पाक और साफ कर देते हैं, उसके ऊपर कोई गुनाह बाकी नहीं रहता। और इसी तरह जब हम नमाज की हालत में खड़े हो जाते हैं, अब नमाज की हमने इब्तिदा कर दी, नमाज हमने शुरू की, चाहे आप इमाम के पीछे इमाम से हटकर रहे, फर्ज नमाज अदा कर रहे हैं जमात के साथ या जमात के बगैर नफल नमाज अदा कर रहे हैं, कोई भी नमाज है उसके अंदर आप सूरतुल फातिहा पढ़ते हैं, सूरतुल फातिहा अलहम्द शरीफ जिसको कहते हैं, आप उसकी तिलावत करते हैं और उसके बाद आमीन पढ़ते हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इज़ा अक़ामा इमामु फ़अमिनु فَإِنَّهُ مَنْ وَافَقَ تَأْمِينَهُ تَأْمِينَ الْمَلَائِكَةِ غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ। इस आमीन कहने से इंसान बाजमात नमाज में शामिल हुआ और उसने आमीन कहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके सारे गुनाहों को माफ कर दिया। और इसी तरह जब वो सलियल्लाहु लिमन हमिदा कहकर खड़ा होता है, उसके जवाब के अंदर रब्बना वलकल हम हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी, क्या इससे मिलते जुलते दीगर अल्फाज को अपनी ज़बान से अदा करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुनाहों को माफ कर देते हैं। गुफिर लहु मा तक़द्दमा मिन ज़म्बिही, जितने भी जिंदगी के उसके गुनाह थे अल्लाह रब्बुल आलमीन सिर्फ इसकी वजह से उसने नमाज के रुकू के बाद खड़ा हुआ, समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहा, उसके बाद रब्बना वलकल हम कहता है, ये जुमले पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ कर देते हैं। और इसी तरह इंसान मुकम्मल नमाज अगर तवज्जो के साथ अदा करता है और उसके अंदर किसी किस्म का कोई वसवसा, कोई ख्याल, कोई ज़हन किसी तरह तवज्जो के साथ खुशू-खुजू के साथ रब के सामने खड़ा होकर सिर्फ दो रकातें अदा करता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये उसके गुनाहों का कफारा बन जाती है। इसी तरह दिन और रात के अंदर जो बंदा सौ मरतबा सुभानअल्लाह ही वो बिहम्दी ही कहता है, अल्लाह उसके सारे गुनाहों को माफ कर देते हैं। इसी तरह जो बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहू लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर सौ मरतबा पढ़ता है, दिनों रात के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुनाहों को भी माफ कर देते हैं, साथ में अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको 10 गुलाम आजाद करने का जो सवाब देते हैं, 100 नेकियां लिख दी जाती हैं, 100 गुनाह अल्लाह रब्बुल आलमीन मिटा देते हैं, पूरा दिन वो शैतान से महफूज रहता है। और उस दिन उससे अफजल इंसान कोई भी ऐसा नहीं होता कायनात के अंदर जिसने अफजल तरीन अमल किया हो, ये कायनात का सबसे अफजल तरीन अमल करने वाला इंसान शुमार हो जाता है। और इसी तरह नमाज के बाद आप जो ये तस्बीहात पढ़ते हैं, सुभानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ये 33 मरतबा जो ये आप तीन कलिमात पढ़ते हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर समंदर की छाप के बराबर भी इंसान के गुनाह होते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे माफ कर देते हैं, झाड़ देते हैं। इसी तरह नेक लोगों की मजालिस के अंदर बैठना, अहले इल्म की मजालिस के अंदर बैठना जो खालिस तौहीद और सुन्नत की मजालिस हो, जहाँ पर अल्लाह का जिक्र होता हो, उन मजालिस के अंदर बैठना, ये मजालिस भी ऐसी मजालिस हैं जो इंसान के गुनाहों का कफारा बन जाती है। जब फरिश्ते वापस जाते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने, अल्लाह रब्बुल आलमीन सवाल करते हैं, हालांकि रब्बुल आलमीन जानते लंबी रिवायत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन सवाल करते हैं, पूछते हैं, वो सारे हालात जिक्र करते हैं, अल्लाह ताला कहते हैं गवाह हो जाओ फरिश्तों, मैंने सबको माफ कर दिया, सबकी बख्शिश मैंने कर दी। वो फरिश्ते कहते हैं अल्लाह उस मजलिस के अंदर फला फला इंसान को इस मकसद के लिए नहीं आया था, उसका मकसद कुछ और था, वो दीन की बात सुनने नहीं आया था, वो दीनी मजलिस पे बैठने नहीं आया था, वो तो किसी से मुलाकात करने आया था, वो दरस के अंदर, वो हदीस के दरस के अंदर, कुरान के दरस के अंदर बैठने नहीं आया, वो तो सिर्फ लोगों से मुलाकात के लिए आया था और कोई गरज नहीं थी उसकी। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि नहीं, ये मजलिस ऐसी बाबरकत मजलिस है कि इसके अंदर आने वाला हर इंसान, चाहे उसकी नीयत ये नहीं थी, लेकिन वो इस मजलिस के अंदर आ चुका है। इस मजलिस के अंदर जो नेक लोग मौजूद हैं, उन नेक लोगों की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे की मगफरत कर देते हैं। और इसी तरह नबी अलैहिस्सलाम ने ये बात भी इंसान को बयान फरमाई कि गुनाह इंसान से सरसद हो जाता है, गुनाह के बाद फौरन अल्लाह की तरफ रुजू करता है, तौबा करता है, दो रकातें अदा करता है, जिसको आप नमाज तौबा भी कह सकते हैं, इस नीयत के साथ कि मेरे से गुनाह हो गया, गुनाह के बाद फौरन अल्लाह की तरफ रुजू करता है। तो इस तरह ये बंदा दो रकातें अदा करता है, ये इसके गुनाहों का
कफारा बन जाती है। इसी तरह लोगों से तकालीफ वाली चीजें वो दूर कर देता है, जैसा कि नबी अलैहिस्सलाम ने एक शख्स का तस्करा किया कि वो रास्ते से जा रहा था, रास्ते के अंदर एक कांटेदार झाड़ी वो रास्ते के अंदर आ रही थी दरख्त की, उस शख्स ने क्या किया, उसको काट दिया, दूर कर दिया, ताकि गुजरने वाले मुसाफिरों को किसी किस्म की परेशानी ना हो, उनको तकलीफ ना हो। फाखरहु, उसने जब वहां से हटाया, फशकरल्लाहु लहु, फगफरलहु, अल्लाह ने उसका इस अमल की कदर की और इतनी कदर की कि अल्लाह ताला ने उसको माफ कर दिया। और फिर हमारे सामने वो वाकया भी मौजूद है कि एक कुत्ते को पानी पिलाना और वो पिलाने वाला या तो मर्द या औरत, दोनों किस्म की रिवायात आती है। हे बदकार, गुनाहगार हैं, नाफरमान हैं, रब की बगावत करने वाले हैं, लेकिन सिर्फ एक कुत्ते के पानी बच्चे को पानी पिलाते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ कर देते हैं सिर्फ एक इस अमल की वजह से। तो ये अमाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये बयान किए। इसी तरह इंसान के ऊपर कोई तकलीफ आती है, कोई मुसीबत आती है, उस तकलीफ के ऊपर वो सब्र करता है, सब्र के दामन को नहीं छोड़ता। ये सब्र करना भी इंसान के गुनाहों का कफारा बन जाता है। और इसी तरह एक औरत अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास आई, उसने अपना मामला जिक्र किया और कहा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मुझे तकलीफ होती है, मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, आप अल्लाह से दुआ करें मेरी ये तकलीफ दूर हो जाए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर तुम चाहती हो तो मैं दुआ कर देता हूँ, लेकिन अगर तुम इस तकलीफ के ऊपर सब्र करोगी अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके बदले में तुम्हें जन्नत देगा। उसने कहा मैं सब्र करती हूँ, मैं जन्नत अल्लाह रब्बुल आलमीन से दूंगी। इसी तरह एक और सहाबी आए, नाबीना सहाबी थे, नबी अलैहिस्सलाम से इस बात का सवाल किया कि अल्लाह रब्बुल अलैहिस्सलाम मेरे लिए दुआ करें, मैं नाबीना हूँ। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम ने जब उनको गुनाहों की बख्शिश की, जन्नत में दाखिले की खुशखबरी सुनाई, तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मेरी इस तकलीफ के अंदर रहना ही मैं पसंद करता हूँ। फिर इसी तरह रमजान मुबारक के ये रोजे हैं, रमजान मुबारक का क़याम करना है, दीगर ऐसे आमाल हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस के अंदर तफसील के साथ भरे पड़े हैं, जो आपने हिसरातुस्सलाम ने बयान फरमाए कि इंसान अगर वो अमल अपनी जिंदगी के अंदर अपना लेता है तो उसकी मग़फ़िरत हो जाती है। लेकिन अफसोस क्या है कि आज मैं मुसलमान हूँ और मुसलमान होने के साथ साथ मैं मसलक की तअस्सुब के अंदर बटा हुआ हूँ। मैंने कितने ऐसे आमाल आपको बयान किए जो नमाज के अंदर हैं, और सिर्फ मैंने इस बुनियाद पर तर्क कर रखे हैं, इस बुनियाद पर छोड़े हुए हैं कि जी मैं फराम मसलक का मानने वाला, हमारे इमाम के नजदीक हमारे मसलक में ये जायज नहीं। आप मेरे भाइयों जरा गौर फिक्र करें, तदब्बुर करें, आप नमाज पढ़ते हैं, आप नमाज में इमाम के साथ खड़े भी होते हैं, आप सूरह फातिहा नहीं पढ़ रहे, अपनी नमाज भी आपने जाया कर दी, आपने इमाम ने वलुसालिम कहा, आपने आमीन नहीं कहा, आपके पास मौका था अपनी गुनाहों की बख्शिश का, आपने जाया कर दिया। दिन में कितनी मरतबा आते हैं आप, छह मौके आते हैं आपके सामने जब बुलंद आवाज से तिलावत होती है, छह मौके आते हैं दिन में कि आप अपनी मगफिरत करा सकते थे, लेकिन किस बुनियाद पर मैंने ये मगफिरत से मैं पीछे हटा, अपनी मसलक की बुनियाद के ऊपर कि मेरे मसलक के अंदर इजाजत नहीं, मैंने छोड़ दिया, अमल छोड़ दिया। ये नहीं गौर फिक्र किया, तदब्बुर किया कि आखिर इस छोड़ने की वजह एक तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत भी मैं करता हूँ, दूसरी अपनी दुनिया की जिंदगी भी मैंने तबाह और बर्बाद कर दी, आखिरत भी बर्बाद कर दी। अल्लाह मुझे माफ करना चाहता था, मेरी मगफिरत चाहता था, अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता था कि इस नमाज के जरिए से मैं अल्लाह की मगफिरत की तरफ आता, अल्लाह से बख्शिश मांग लेता, लेकिन आज मैंने अपने मसलक की बुनियाद पर उन चीजों को अपनाया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को तर्क कर दिया, छोड़ दिया, और फिर वो मौके जो मेरे पास मगफिरत के आए मैंने जाया कर दिया, और कल क़यामत वाले दिन इस पर अफसोस के अलावा इंसान को कुछ नहीं मिलेगा। और इसी तरह दूसरा जो उस जुमला था, वसारियो इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन, एक तो अल्लाह की बख्शिश की तरफ दौड़ लगानी है, जल्दी करनी है, और दूसरी जन्नत की तरफ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के अंदर दाखिल होने वाले आमाल की बेशुमार बयान की, और ये अल्लाह ताला का हम पर अजीम एहसान है कि अल्लाह ताला हमें अगर सिर्फ ये कहते हैं कि आपको हमने इबादत के लिए, जैसा कि कुरान के अंदर बबा खलक तो जिन्ना व इंसा इदा लिया, कि इंसान और जिन्नों की तखलीक का मकसद इबादत है, हमने नमाज पढ़नी थी, रोजा रखना था, जिहाद करना था, हमने ज़कात अदा करनी थी, हज हमने करना था, ये अल्लाह की तरफ से हम पर क्या है, फर्ज है। अगर इसके ऊपर हमें अजर भी ना मिलता, अजर भी
ना मिलता अल्लाह ने कोई अजर ना लिखा होता, हमें फिर भी ये काम करना था। क्यों? कि अल्लाह ने हमें पैदा ही इसलिए किया था, अल्लाह हमें रिजल्ट दे रहा है, अल्लाह ने हमें तख्लीक किया, उसके बाद अल्लाह के इतने एहसानात है कि अगर अल्लाह हमें कोई अजर भी ना देता, सिर्फ इन चीज़ों का मुतालबा करता, तो हम फिर भी ये अमाल करके अल्लाह रब्बुल आलमीन की ना नेमतों का शुक्र अदा कर सकते थे जो अल्लाह ताला ने हम पर की थी। तो लेकिन अल्लाह ताला ने उन नेमतों के शुक्र अदा करने के साथ साथ हमारे ऊपर अमाल रख दिए, और अमाल भी जो हमारे बुनियादी मकसद है तख्लीक का, और उसके बाद अल्लाह ताला ने उसके ऊपर अजर सवाब भी रखा। अजर सवाब भी थोड़ा नहीं, बहुत ज्यादा। इंसान अमल थोड़ा करता है लेकिन अजर बहुत ज्यादा मिलता है। आपके सामने क्या वो वाकया मौजूद नहीं? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम सहाबे किराम के साथ जा रहे हैं जंग के अंदर, रास्ते के अंदर एक शख्स मिलता है, खजूर खा रहा है। पूछा कहाँ का कसद है? काफिर है, मुसलमान नहीं। कहाँ का कसद है? कहा के जा रहे हैं जिहाद के लिए। जिहाद क्यों करते हो? एलाए कलिमतुल्लाह के लिए, दीन के गलबे के लिए, इस्लाम के गलबे के लिए। कहा मैं भी चलूं, क्या मिलेगा? कहा कि जन्नत मिलती है। हाँ, अगर जाना चाहते हो पहले कलमा पढ़ो, कलमे के बगैर जन्नत नहीं मिलने वाली। मुसलमान होता है, खजूरें फेंक देता है, कलमा पढ़ता है, कुछ नहीं किया, एक नमाज तक नहीं पढ़ी, एक रोजा नहीं रखा, एक हज नहीं किया, एक जिहाद नहीं किया, एक जिहाद किया, सिर्फ ज़कात नहीं अदा की, कुछ नहीं, सिर्फ जिहाद जैसा एक अमल किया उसने। जाता है जंग के अंदर, शहीद हो जाता है। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं आमिला कलीलन उजीरा कसीरा। अमल तो इसने बहुत थोड़ा किया लेकिन अल्लाह ने इसको अजर इतना दे दिया कि इसको जन्नत के अंदर अल्लाह ने दाखिल किया। मेरे भाई, अल्लाह ताला तो भाने ढूंढते हैं कि बंदा आए, रब की तरफ आए, अल्लाह उसको जन्नत नहीं देते। बंदा आए, अल्लाह से एक आंसू बहाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कुल या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह। इंसान ने पूरी 70 साल, 80 साल, 90 साल की जिंदगी गुनाहों में बसर कर दी, एक आंसू, सिर्फ एक आंसू याद रखें, ये 90 साल के गुनाहों को मिटा सके। सिर्फ एक आंसू, इखलास से नादिम पेशेमान होकर, इखलास के साथ बंदा एक आंसू रब के सामने बहा देता है, ये 90 साल 100 साल की गुनाहों वाली जिंदगी उसके माफ हो जाती है। जब 100 कतल माफ हो सकते हैं, बदकारियां माफ हो सकती हैं, गुनाह शिरक माफ हो सकता है, बड़े बड़े गुनाह, बड़े बड़े जराइम इंसान के सिर्फ एक आंसू से माफ हो सकते हैं, तो वो इंसान जो हो मुसलमान, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करने वाला, अगर उसे इबादत के अंदर कहीं कभी कोताही हो जाए, सुस्ती हो जाए, क्या रब्बुल आलमीन उसको माफ नहीं करेगा? मेरे भाइयों, वसारियो इला मगफिरत मिन रब्बिकुम वजन्नतिन, और अल्लाह फरमाते हैं जन्नत की तरफ दौड़ो। और वो जन्नत कौन सी है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका तारुफ भी बयान फरमाया, फरमाया मा ला अइनुन रात वला उज़ुनुन समियत वला खतर अला कल्बि बशर। वो जन्नत ऐसी है जो अल्लाह ताला ने अहले ईमान के लिए, मुत्तकीन के लिए तैयार की है। माला आयतुन रहत, जो दुनिया में किसी आंख ने देखी तक नहीं। दुनिया की कितना खूबसूरत मनासिर हम देखते हैं, तस्वीर हमारे सामने आती है, वीडियो आती है, हम कितना खुश होते हैं, रब की कुदरतों पर हम कितना वो करते हैं तअज्जुब, सुभान अल्लाह कहते हैं, इतनी खूबसूरतियाँ ये दुनिया के अंदर खूबसूरतियाँ हैं। माला आयतुन रहत, जो हम आंखों से किसी ना किसी तरह देख लेते हैं, कहीं ना कहीं हमें मिल जाते हैं दुनिया के खूबसूरत मनासे, लेकिन अल्लाह फरमाते हैं मा ला अइनुन रात, जो दुनिया की आंखों में तुमने देखा है, क्यामत वाले दिन जो मैंने जन्नत में तैयार किया, मा ला अइनुन रात वो तो वो है जो किसी आंख ने देखा तक नहीं। चलो देखना तो होता है, कभी इंसान ने तस्वीर देख ली हो सकता है, कभी नहीं देखी, लेकिन कोई तस्करा ही कर देता है, सुना देता है जी फलाह इलाके के अंदर बड़ी खूबसूरत जगह है, फलाह इलाके में बड़ा खूबसूरत मंजर है, सुन लेता है तस्करा, अल्लाह फरमाते हैं सुना भी नहीं होगा। वला खतर आला कल्बि बशर, देखना सुनना दूर की बात है, इंसान अपने दिल के अंदर वसवसा भी नहीं ला सकता। आप तसव्वुराती दुनिया में जाए, जन्नत का कुरान के मुताबिक, हदीस के मुताबिक तसव्वुर में जाए, जितने तसव्वुर में आप जा सकते हैं जाए, वला खतर आला कल्बि बशर, अल्लाह कहते हैं जितने भी तसव्वुरात में चले जाओगे, जो तुम्हारे दिल में अभी तक वसवसा नहीं आया, उससे बेहतर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नत दिया। तो ऐसी नेमतें, ऐसी जन्नत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तैयार की किन के लिए? अहले ईमान के लिए, मुत्तकीन के लिए, अल्लाह से डरने वालों के लिए,
तक्वा इख्तियार करने वालों के लिए, नमाजों की पाबंदी करने वाले, रोजे रखने वाले, ज़कात अदा करने वाले, दीगर नेक आमाल करने वाले, अज़कार करने वाले, कुरान की तिलावत करने वाले, ये वो लोग हैं जिनके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नतों का वादा किया है। और कुरान मजीद भरा पड़ा है, आप उठा के देखिए, बार बार अल्लाह रब्बुल आलमीन लोगों को ये वादे देते हैं, लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन इसी बात की तरफ तरकीब देते हैं कि दौड़ लगाओ, सरकत करो, फिरो इलल्लाह, अल्लाह की तरफ भागो, अल्लाह की तरफ आ जाओ। मेरे भाइयों, ये जो अय्याम बाकी हमारे पास ले गए हैं, ये मगफिरत के अय्याम हैं, ये जन्नत की तरफ दौड़ने के अय्याम हैं, इनको ज़ाया ना करें। और ये शुक्र भी अदा करें कि हमारी गवर्नमेंट ने लॉकडाउन जो किया, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से एक बहुत बड़ी नेमत भी हमारे ऊपर है कि हम बाकी जो अय्याम शायद बाजारों के अंदर हम सरफ करते थे, शॉपिंग मॉल के अंदर सरफ करते थे, अपना रोजा, उसके बाद के अय्याम, रातों का क्या हमारा सारा उधर चला जाता। इस लिहाज से अगर देखा जाए तो उनका ये काम बेहतर है कि हमें एक अल्लाह की तरफ जुड़ने का, अल्लाह की तरफ रगबत करने का एक, और अल्लाह ताला ने हमें इस मौके एक और मौका दे दिया लॉकडाउन के जरिए से, जब अपने अय्याम को अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ दौड़ाए। और ये जो बाकी अय्याम रह गए हैं, ये जो बाकी अय्याम, ये सिर्फ एक हफ्ता रह गया है, इसके अंदर मेरे भाइयों, बढ़ चढ़ कर जितनी नेकी आप कर सकते हैं, जितनी ताकत आपके अंदर मौजूद है, अपनी सलाहियत को सर्व करें, अपनी ताकत सर्व कर दें, खर्च कर दें, जितना खर्च कर सकते हैं अपने आप को खर्च कर दें। वगरना फिर बाद में इंसान को अफसोस के अलावा कुछ नहीं होगा कि मौका मेरे पास था, वक्त मेरे पास था, अय्याम मेरे पास थे, टाइम भी मेरे पास था, अल्लाह ताला ने हर लिहाज से मुझे सहूलत भी दी थी, सेहत भी मौजूद थी, आफियत भी मौजूद थी, वक्त भी मौजूद था, सब कुछ मौजूद था, उसके बावजूद अगर मैं ये काम ना कर सकूँ, फिर इंसान का फिर अफसोस बनने के अलावा उसके पास कुछ कोशिश करने की तौफीक अता फरमाए। और अगर कहीं कमी कोताही रह जाए, अल्लाह ताला अपनी खास रहमत से उसको दूर फरमाकर अल्लाह ताला हमें माफ फरमा दे और जन्नतों के अंदर हमें अल्लाह ताला दाखिल नसीब फरमाए।